हाय हाय, गाड़ी लोड करानी है, करवा देंगे। हमारी गाड़ी आ गई। अब हम सबसे पहले लेंगे थोड़ा थोड़ा। कहाँ है ये रहा थोड़ा, हमें दिख गया। अब हम इसे उठा लेते हैं और इसे उठाने के बाद हम इसे लेके जाएंगे अपनी गाड़ी में जहाँ हम इसे लोड करना चाहते हैं। इसे इसमें लोड कर देंगे। अरे ये क्या हुआ? वापिस से उठाओ इसे। ये लोड हो गया। अब हम करेंगे 5 बॉक्स वाला ईट। वो 5 बॉक्स वाला ईट कहाँ है? यही पर दिख रहा है हमें स्टार्टिंग में। हाँ, अब हम इसे उठाएंगे। ये आ गया। अब हम इसे करेंगे लोड। ये उठाकर डाला हमने गाड़ी के अंदर। अब हमें चाहिए आरी। आरी का बॉक्स कहाँ है? आरी का बॉक्स ये रहा। ये आगे भी है पीछे भी है। हम पीछे वाला उठा लेते हैं क्योंकि वो नीचे है। अब हम जाएंगे अपने हमारी गाड़ी में डालने के लिए और हमने डाल दिया आरी का बॉक्स और गाड़ी हो गई रवाना। Thank you watching for this video.